स्टोरी था, गोपी करके एक आदमी था, हरियाणा की स्टोरी है, ठीक है। तो उसमें एक लाइन रहती है कि गोपी की ज़िंदगी का वाक्य चल रहा है, वहाँ पे एक लाइन रहती है कि मेरी बेटी की अगर शादी हो जाए, मेरी बेटी की अगर शादी हो जाए तो मैं गंगा नहा लूँगा। अब मुझे वो पाठ मुझे पढ़ना था, तो मैं घर में ही पढ़ रहा था उसे, और क्लास चालू हुआ तभी भी पढ़ रहा हूँ, और मेरे दिमाग में ये चल रहा है कि मैं उस गंगा को नंगा ना पढ़ दूँ। मैं जब से वो किताब खोला हूँ, मेरे दिमाग में यही चल रहा है कि मैं वो गंगा को नंगा ना पढ़ दूँ। एंड टू माय सरप्राइज एंड एवरीवन सरप्राइज, मैंने सबके सामने खड़े होकर वही पढ़ा कि गोपी की मन की इच्छा थी कि मेरी बेटी की अगर शादी हो जाए तो मैं नंगा नहाऊंगा। ये एक छोटा सा डिस्क्लेमर है, ये एक छोटा सा डिस्क्लेमर है कि अगर मैं अपनी कविता पढ़ूंगा तो यहाँ वहाँ हो सकता है थोड़ा, ठीक है, तो संभाल लीजिएगा, ठीक है। तो अभी जैसे कि सबने अभी इश्क और बारिश की बात की है, तो मैं भी सोच रहा हूँ कि मैं क्यों पीछे हटूँ, तो मैं भी कुछ पहले बारिश पे कहूँगा, ठीक है। और एक किसने बताया था ना कि जिनका दिल तो जो सिंगल रहते हैं वही लिखते हैं, भाई जो प्यार में पड़ चुके हैं वो क्यों लिखे, उनके पास समय कहाँ है लिखने का, वो तो प्यार करेंगे ना, ठीक है। तो बारिश। होठ हंसते हैं पर दिल रोता है मेरा, होठ हंसते हैं पर दिल रोता है मेरा, जब देखूं इश्क को पनपते किसी और के आंगन में। ना ही वो मिट्टी है मेरी, ना ही वो पौधा मेरा, बस शायद ये बरसात मेरी है, मेरी दुआओं का असर है जरा। उड़कर आसमां में बरसात को गले लगाना है, उड़कर आसमां में बरसात को गले लगाना है, गरजता हुआ बादल सीने में दबाना है। जिस तरह ये आसमां फट रहा है धरती पर, कोई क्यों इस कदर प्यार कर रहा है। रास्ते पर चलते मुसाफिरों को गौर से देखता हूँ, उनकी आंखों को पढ़ता हूँ, झुर्रियों को मापता हूँ, शिकन को भापता हूँ। हो सकता है कि किसी और के भी सीने में कड़क रही हो बिजली, हो सकता है कि किसी और के भी सीने में कड़क रही हो बिजली, बस उसके बरसने के इंतज़ार में रहता हूँ। कहीं उस बरसात की आगोश में आकर, कहीं उस बरसात की आगोश में आकर ये दवात फिर भीग जाए, क्योंकि आंगन तो मेरा सूखा ही है, बस कहीं और से बरसात मिल जाए। तो ये बारिश है। फिर सब हमें अगर कोई मुझसे कह दे कि किसी ने कभी कहीं दूर का इश्क नहीं किया है, तो मैं उसे झूठ मानूंगा। हम सब किसी ना किसी से जाने अनजाने में, उसको पता है नहीं है, पर हम दूर का इश्क करते हैं। तो दूर के इश्क पे एक कविता लिखी है। मैं दूर से ही इश्क कर लूंगा तुझसे, शायद तुझे इस बात की भनक तक ना लगे, तेरी तस्वीरों से ही बात कर लूंगा, लोग दीवाना समझेंगे मुझे। जब तू अंबर को देखकर मुस्कुराएगी तो आसमां में लालिमा छा जाएगी, जब तू अंबर को देखकर मुस्कुराएगी तो आसमां में लालिमा छा जाएगी। शायद इसलिए गोधुली का अंबर गिरवा होता है, शायद इसलिए गोधुली का अंबर गिरवा होता है, शायद तुझसे शर्मा कर ही सूरज समंदर में पिघलता है, शायद इसलिए तुझसे शर्मा कर सूरज समंदर में पिघलता है। उस समंदर के किनारे मैं भी खड़ा हूँ, उस समंदर के किनारे मैं भी खड़ा हूँ, पिघल कर रवि मेरे हाथों तक आ रहा है, तेरे मुस्कान को खारे पानी में मिलाकर, तेरे मुस्कान को खारे पानी में मिलाकर मेरे होठों के लिए उसे मीठा बना रहा है। क्या बात है, क्या बात है, शुक्रिया। तेरे मुस्कान को खारे पानी में मिलाकर मेरे होठों के लिए उसे मीठा बना रहा है। तू आंखें बंद करे तो निशा, तू आंखें बंद करे तो निशा, खोले तो अंतरिक्ष का चमकता तारा है। नाक नक्शे की तो बात ना करो, खुदा भी क्या शिल्पकार है, कितनी बारीकी से निखारा है। क्या बात है भाई, खुदा भी क्या शिल्पकार है, कितनी बारीकी से निखारा है। शायद थोड़ा बदनसीब हूँ, शायद थोड़ा बदनसीब हूँ, मोहब्बत का मरीज हूँ। क्या मैं बस ऐसा ही रहूँगा, क्या मेरा सूरज मेरे सामने भी खिलेगा। जिस ज़ैबो ज़ीनत का, जिस ज़ैबो ज़ीनत का, जिस खूबसूरती का मैं मुरीद हूँ, रूबरू होने का क्या सवाब मुझे भी मिलेगा। क्या इस दूर के इश्क की हंसी का एक कारण बनने का मौका मिलेगा, क्या इस दूर के इश्क की हंसी का एक कारण का बनने का मौका भी मिलेगा। उस दिन तक बस दूर से ही इश्क कर लूँगा तुझसे, बस तब तक ही दूर से ही इश्क कर लूँगा तुझसे। तो ये है दूर के इश्क पे कविता। अगर एक समय हुआ तो मैं बहुत सुनाना चाहूँगा। समय है, जस्ट गिव मी अ मिनट। क्या बैटरी बचाने के चक्कर में मैंने इंटरनेट बंद कर दी थी। तो ऐसी बात है कि सब बेईमान कहते हैं, मौसम को हमेशा लोग बेईमान करते हैं, बरसात को बेईमान करते हैं। गाना भी बना है कि आज मौसम बड़ा बेईमान है, पर मैं नहीं मानता इस बात को। बेईमान, तो मैं इस बात को नहीं मानता हूँ। मैं कहता हूँ कि ये मौसम बेईमान नहीं है, हम ही कहीं बेईमान है, जो हमारी बेईमानी ऐसे निखर के बाहर आती है मौसम के साथ साथ। तो
ये यही लिखा है कि ये मौसम की नहीं तुम्हारे दिल की बेईमानी है, जो खुद को रोकना भी चाहता है और रुकना भी नहीं चाहता। वो खोना भी चाहता है और अपनी तलाश का दिखावा भी करना चाहता है। लोक लाज ने कितनों की प्रेम कथा को खारिज किया है, लोक लाज ने कितनों की प्रेम कथाओं को खारिज किया है, और न जाने कितनों ने बस एक तरफा इश्क किया है। जैसे तेज चलती गाड़ी सड़कों के गड्ढे पर भरे पानी को छलकाती है, जैसे तेज चलती गाड़ी सड़कों के गड्ढों पर भरे पानी को छलकाती है, तेरा एक ख्याल ही काफी है मेरे ईमान को, मेरे प्यार को छलकाने में। ईमानदारी से कहूँ तो मैं बेईमान ही अच्छा हूँ, तेरे दीदार से जो मेरा डोला ना ईमान, तो मैं आशिक ही कैसा हूँ। मोहब्बत तेरे दीदार से जो डोला ना मेरा ईमान, तो मैं आशिक ही कैसा हूँ। मोहब्बत भी बरसात की तरह होता है, हम हर दिन एक जैसी मोहब्बत नहीं करते, कुछ दिन अकेले तरसते हैं, कुछ दिन तकियों पर बरसते हैं। कोई मौसम ऐसा नहीं जो एक इंसान सा लगे, खामियों से बना और इश्क से भरा लगे। तो अगली बार जब उसे बेईमान कहना, तो एक बार आंखें बंद करके उसका दीदार कर लेना। शुक्रिया।